This is the lecture number 8 for the chapter conic section for the class 11th, and we have done up to question 1 of miscellaneous exercise in the last lecture. Now in question number 2, an arc in the form of a parabola with the axis vertical, and it is given that this arc is 10 meter high. And it is 5 meter wide at the base. Base par ye aapka 5 meter high. Withered hai. To 5 by 2 kyunki symmetrical hota hai. You have to find how wide it is 3 meter from the vertex. Vertex se ye 2 meter ki duri par. Ye kitna withered hai. Let this distance is 2 and you have to find this withered. Let the withered of this will be B. Let the withered of arc is equal to B. So therefore this will be B by 2 and this will be B by 2 because it is symmetrical. Now the coordinates of P will be, the value of X will be 5 by 2 and the value of Y is how much from this to this? It is equal to 10. And the coordinate of Q will be, see it very carefully, this distance, that is X coordinate, is how much? B by 2, and the value of Y is 2. This is X axis. And y axis, you have to find the value of B. Let the withered of an arc 2 meter from the base is equal to 2. So therefore the point 5 upon 2 and 10 and Q B by 2 and 2 will satisfy the equation of the parabola. It is a vertical, so y square is equal to 4ay. So pehle aap ye rakh dijiye yahan par. The value of x is 5 upon 2. You can get the value of a as, aapke paas a ki value aa jayegi. So a will be 25 upon 4 into 4 into 10. This is the value of a. And therefore the x square is equal to 4. The value of a is 4 into 4 into 10. Replace it here. Yahan par maine rakh di value a ki. And it will satisfy this point also. Q, which is b by 2 and 2. x और y की जगह b by 2 और 2 रख दीजिए, तो x की वैल्यू तो b by 2 हो गई, 4 से 4 कैंसिल हो गया, तो we'll get 25 upon 40 into y की वैल्यू 2 है, तो इससे b की वैल्यू आ जाएगी. That is the width of an arc 2 meter from the base. Vertex से 2 meter की दूरी पर है. तो इस तरह से दो पॉइंट्स हमारे बन रहे हैं जो कि इक्वेशन ऑफ दी दिस पैराबोला, वर्टिकल पैराबोला को सेटिस्फाई करेंगे. इसी तरह के लगभग सारे क्वेश्चन है. विल ट्राई टू फाइंड टू पॉइंट ऑफ द कर्व विच विल सेटिस्फाई द गिवन इक्वेशन ऑफ द कर्व. आदर इट विल बी पैराबोला और इट इज एन इलिप्स और एन हाइपरबोला और ए सर्कल, वॉट एवर इट इज. इन क्वेश्चन नंबर 3 व्हाट इज गिवन, तो रीड इट वेरी केयरफुली. In question number 3, it is given that the cable of the uniform loaded suspension bridge. So suspension bridge kis tarah ka hota hai? Kuch is tarah ka suspension bridge hota hai. Ye parabola ki shape mein hang karta hai, like this. Like this. And it is given that suspension bridge hangs in a form of parabola. The roadways which is horizontal and 10 meter high. Ek jo aapka isme ek road hai jo ki 10 मीटर लॉन्ग इज सपोर्टेड बाय द वर्टिकल वायर. एक रोड है 100 मीटर वायर और एक ये वायर से बंधा हुआ है एट द सेंटर एज वेल एज एट द यहां पर सेंटर पर और यहां पर एंड्स पर. सबसे लंबे वायर एंड्स पर होंगे बांधने के लिए इस ब्रिज को, ये रोड को बना रखा है इसने. एंड इट इज गिवन दैट इट इज 100 मीटर वाई, तो दिस इज 50, दिस इज 50 मीटर रोड, सिमेट्रिकल है वाई एक्सिस के. एंड इट इज गिवन दैट द वर्टिकल वायर्स अटैच द केबल, द लॉन्गेस्ट वायर इज 30, यहां से लेकर यहां तक 30, और जो स्मॉलेस्ट है वो दे रखा है 6. सो इट मीन्स यहां से लेकर जो यहां तक डिस्टेंस है वो 24 ही रह जाएगा. दिस इज एक्स एक्सिस, दिस इज एक्स एक्सिस. सो द कोऑर्डिनेट ऑफ दिस पॉइंट विल बी, x की वैल्यू कितनी हो गई 50 और y की वैल्यू हो गई 24. y की वैल्यू होती है, आपको फाइंड क्या करना है, फाइंड द लेंथ ऑफ द सपोर्टिंग वायर अटैच टू द रोडवेज 18 मीटर फ्रॉम द मिडल. 18 मीटर दूरी पर यहां से कहीं एक वायर और बंधा हुआ है, ये 18 मीटर की दूरी पर. दिस इज 6, दिस डिस्टेंस इज 18. यू हैव टू फाइंड द लेंथ ऑफ दिस वायर. तो लेट लेंथ ऑफ द वायर हमने क्या मान ली, एच मीटर्स मान ली. तो यहां से लेके यहां तक एच है और ये सिक्स है,
तो ये h माइनस सिक्स हो गया, तो ये कोऑर्डिनेट्स q कितने हो गए, x की वैल्यू h है और y की वैल्यू h माइनस सिक्स हो जाएगी। ये डिस्टेंस x एक्सिस से यहाँ से लेके यहाँ तक सिक्स h माना है हमने, ये डिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक सिक्स है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्टेंस कितना हो जाएगा h माइनस सिक्स। तो इस q के कोऑर्डिनेट हो जाएंगे ये x और ये y। x कितना है 18 है, y कितना है h माइनस सिक्स है, और ये दोनों जो पॉइंट्स हैं पॉइंट P दैट इज 50 and 24 एंड Q जो कि 18 और H माइनस सिक्स है। जैसे क्वेश्चन नंबर हमने 2 करा था, इक्वेशन ऑफ द पैराबोला को सेटिस्फाई करेगा 4AY। पहले ये रखो इसमें 50 स्क्वायर इज इक्वल टू 4 इंटू ए इंटू 24, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ ए एज, ए की वैल्यू आ जाएगी आपके पास, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ ए एज 625 अपॉन 6, ये वैक ए की वैल्यू आ गई। देयरफॉर एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 4a 625 अपॉन 6 इंटू वाई। अब ये दूसरा वाला पॉइंट रख दो यहाँ पर, x की वैल्यू कितनी है 18 और y की वैल्यू कितनी है h माइनस सिक्स। तो जब आप उसको सॉल्व करेंगे तो h की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी, सॉल्व करने पर यू विल गेट द वैल्यू ऑफ h एस 9.11 meters। मेन थिंग था ये दो पॉइंट्स किस तरह से पता करने। सबसे लॉन्गेस्ट जो वायर होता है ब्रिज को बांधने के लिए एंड पर ही होगा, ये 30 meter दे रखा है, और सबसे छोटा वायर सेंटर पे होगा। तो फ्रॉम दिस टू दिस इट इज 20-30, दिस फ्रॉम दिस इट इज 6, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका डिस्टेंस 24 हो गया। ये एक्स एक्सिस है आपकी, तो ये जो एक्स का डिस्टेंस हो गया 50, ये वाई का डिस्टेंस हो गया 24, तो पी के कोऑर्डिनेट आ गया 50 24, क्यू 18 मीटर की दूरी पर, तो एक्स कोऑर्डिनेट 18, हमने लेंथ ऑफ द वायर ये 18 माना, ये एच है एक्स है ओ सॉरी 6, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक डिस्टेंस आपका h माइनस सिक्स हो जाएगा, मतलब y कोऑर्डिनेट h माइनस सिक्स होगा, और ये दोनों पॉइंट्स इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर हमने 3 में करा था और क्वेश्चन नंबर 2 में करा था, बिल्कुल वैसे ही हो गया, डायग्राम थोड़ा डिफरेंट था। इन क्वेश्चन नंबर 4 एन आर्क इन ए फॉर्म ऑफ ए सेमी एलिप्स, इट इज 8 meter वाइड एंड 2 meter वाइड एट द सेंटर। इस तरह से सेमी एलिप्स है, इस तरह से इट इज 8 meter वाइड, तो 4 of 4 हो गया, और 2 meter हाई एट द सेंटर। तो हमें ये पॉइंट पता चल गया, ये पॉइंट कितना हो गया 20, और ये पॉइंट हो गया आपका 40। यू हैव टू फाइंड द हाइट ऑफ एन आर्क 1.5 meter फ्रॉम द वन एंड। वन एंड से एक हाइट ऑफ एन आर्क पता लगानी है, जिसको हमने एच मान लिया, एक एंड से ये 1.5 है, तो ये वाला डिस्टेंस कितना हो गया, ये टोटल क्योंकि 4 है तो ये आपका 2.5 हो गया। तो इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए पी के, 2.5 h, एक्स की वैल्यू 2.5 है, वाई की वैल्यू h है। अब ये दोनों पॉइंट्स जो इक्वेशन ऑफ एलिप्स होती है एक्स स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर वाई स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर इज इक्वल टू 1, किस पॉइंट को सेटिस्फाई करेंगे, इट इज सेटिस्फाई द पॉइंट 2.5 h, जहाँ पर a की वैल्यू 4 है और b की वैल्यू हमारे पास 2 है, a 4 है b 2 है। तो x कितना हो गया 2.5 का स्क्वायर, a की वैल्यू 4 है, y h है, b की वैल्यू 2 है इक्वल टू 1, तो यहाँ पर आपको h की वैल्यू आ जाएगी सॉल्व करने पर, विच विल बी द हाइट ऑफ एन आर्क विच इज 1.5 centimeter फ्रॉम वन ऑफ द पॉइंट, तो इट विल बी यूल गेट 1.56 meters। दिस इज द क्वेश्चन नंबर 4, ये आपका क्वेश्चन नंबर 4 हो गया। नाउ इन क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट इज गिवन, अ रॉड ऑफ लेंथ 12 centimeter मूव्स विद इट्स एंड्स ऑलवेज टचिंग द कोऑर्डिनेट एक्सिस। इस तरह से एक रॉड है 12 सेंटीमीटर लंबा है, हमेशा एक्सिस को ये टच करता है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस से, इसकी लेंथ हमेशा 12 है दे रखी है। डिटरमाइन द इक्वेशन द लोकस ऑफ द पॉइंट पी, एक पॉइंट का लोकस पता करना है, मतलब इक्वेशन होती है लोकस की, जिसके कोऑर्डिनेट एक्स वाई मान लिए, विच इज 3 centimeter फ्रॉम द एंड ऑफ कॉन्टैक्ट, यहाँ से लेके यहाँ तक 3 है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्टेंस कितना हो जाएगा 3 है, ये आपका 9 हो जाएगा। तो ए पॉइंट मान लिया, बी पॉइंट मान लिया, पी, तो देयरफॉर पी इज इक्वल टू 3 एंड पी बी विल बी इक्वल टू 9। इफ यू ड्रॉ परपेंडिकुलर ऑन इट, एक्स एक्स और वाई एक्सिस पर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लीजिए, अगर ये एंगल आपका थीटा है तो नेचुरली दिस एंगल विल बी ऑल्सो इक्वल टू थीटा, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। तो अगर आप ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये डिस्टेंस, ये एक्स है, ये वाई है, ये पॉइंट एक्स और वाई दे रखे हैं, ये आपका एक्स हो गया, ये वाई हो गया। नाउ ध्यान दीजिए,
पी ए सी और ये डी मान लिया पॉइंट्स, तो इन ट्राइंगल पी सी ए आपको परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस पता है, तो साइन थीटा हो गया परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, और इन ट्राइंगल बी डी पी, बी डी पी ट्राइंगल में कॉस थीटा हो गया आपके पास बेस अपॉन हाइपोटेनस, बेस अपॉन हाइपोटेनस, स्क्वायरिंग एंड एडिंग कर लो क्योंकि आपको इक्वेशन लोकस का मतलब इक्वेशन पता लगानी है, तो साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा, स्क्वायरिंग करके ऐड करना है वाई स्क्वायर अपॉन नाइन प्लस एक्स स्क्वायर अपॉन 81, कितना आ गया 1, तो आपके पास एक इलिप्स की इक्वेशन बनेगी, क्या बनेगी, यू विल गेट द इक्वेशन ऑफ द इलिप्स। जब ये पॉइंट घूमेगा ये हमेशा इन दोनों को टच करते हुए, तो एक तरह से ये इलिप्स बनाएगा, क्या बनाएगा, इट विल शेप एंड मेक एन इमेजिनरी शेप ऑफ द इलिप्स, इमेजिनरी शेप ऑफ द इलिप्स बनाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा इजी क्वेश्चन था, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, परपेंडिकुलर ड्रॉ करने थे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पर। नाउ क्वेश्चन नंबर 6, फाइंड द एरिया ऑफ द ट्राइंगल फॉर्मड बाय द लाइन ज्वाइनिंग द वर्टेक्स ऑफ द पैराबोला। तो पैराबोला कौन सा दे रखा है हमें, एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 12y दे रखा है, तो ये तो वर्टिकल पैराबोला हो गया, क्या हो गया, वर्टिकल पैराबोला जिसमें 4a कितने के इक्वल है 12, तो a की वैल्यू कितनी हो गई हमारे पास, इट इज इक्वल टू 3। एंड फाइंड द एरिया ऑफ द ट्राइंगल फॉर्मड बाय द लाइन ज्वाइनिंग द वर्टेक्स एंड द लेटेस्ट रेक्टम। लेटेस्ट रेक्टम वो होता है जो फोकस से पास होता है, लाइन फोकस से पास होता है, तो ए बी इज इक्वल टू लेटेस्ट रेक्टम, लेटेस्ट रेक्टम की वैल्यू कितनी होती है 4a, दैट इज 3, दैट इज 12, ए बी हो गया, ओ एफ क्या है, फोकस है, और फोकस के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं 0a वर्टिकल के लिए, तो ये हो गया आपका फोकस 0 3, तो ये पॉइंट कितना हो गया 0 3, तो ये वाला डिस्टेंस कितना हो गया 3, तो एरिया ऑफ दिस ट्राइंगल हो गया हाफ बेस इंटू हाइट। एरिया ऑफ द ट्राइंगल कितना हो गया हाफ बेस, विच इज द लेटेस्ट रेक्टम ओ एफ, इट इज गिवन ही हमने ओ एफ कितना निकाला 3 के इक्वल है, तो कितना है 12, ओ एफ कितना है 3, तो 6 3 18 इज द एरिया, स्क्वायर यूनिट इज द एरिया ऑफ दिस ट्राइंगल होज वन वर्टेक्स लाई ऑन द वर्टेक्स ऑफ द पैराबोला एंड द वन साइड लाई ऑन द लेटेस्ट रेक्टम ऑफ द गिवन पैराबोला, लाई ऑन द लेटेस्ट रेक्टम ऑफ द गिवन पैराबोला विच इज इक्वल टू 4a। सो दिस इज द क्वेश्चन नंबर 6। नाउ इन क्वेश्चन नंबर 7, इट इज गिवन दैट अ मैन इज रनिंग अ रेस कोर्स, एक रेस कोर्स पे दौड़ रहा है, इस तरह से ऐसे होता है रेस कोर्स, एंड इट इज गिवन दैट द सम ऑफ द डिस्टेंस फ्रॉम द टू फ्लैग पोस्ट ऑलवेज 10, दो फ्लैग पोस्ट ये मान लिए, उनका जो सम ऑफ द डिस्टेंस है दौड़ रहा है इस तरह से, इनका सम ऑफ डिस्टेंस है मान लिया F1 F2 हमेशा 10 के इक्वल दे रखा, PF1 + PF2 इज इक्वल टू 10 दे रखा है, एंड द डिस्टेंस बिटवीन द फोकस द फिक्स पॉइंट्स इज इक्वल टू दे रखा है 8 फ्लैग पोस्ट के बीच में, ये आपका 8 दे रखा है, तो इसका मतलब हमें पता है डिस्टेंस बिटवीन द टू फिक्स पॉइंट दैट इज द फोकस का जो डिस्टेंस होता है वो 2c होता है, हमें पता है c की वैल्यू पता चल गई। अब हमें पता है सम ऑफ द डिस्टेंस फ्रॉम द टू फिक्स पॉइंट हमेशा 2a के इक्वल होता है अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन ऑफ द इलिप्स, तो हमें a की वैल्यू पता चल गई, हमें c की वैल्यू पता चल गई, हमें पता क्या करना है, फाइंड द इक्वेशन ऑफ द पाथ ट्रेस्ड बाय द मैन। तो हमें एक इलिप्स की इक्वेशन पता लगानी है, एक तरह से इलिप्स हो गया, दो फिक्स पॉइंट से मूव कर रहा है, डिस्टेंस हमेशा फिक्स है तो इलिप्स बना रहा है, तो सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर होता है, दैट इज 16 इज इक्वल टू 25 माइनस बी स्क्वायर, तो बी स्क्वायर की वैल्यू 9 हो गई, तो इक्वेशन आपका हो गया एक्स स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर, ए स्क्वायर इज इक्वल टू 25 प्लस वाई स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर इज इक्वल टू 1। दिस इज द इक्वेशन ऑफ द पाथ traced by this man which is moving in such a way that a distance from the two flag post is always equal to 10, that is constant। अब जब distance उसका हमेशा को मतलब यहाँ पर भी है तो इन दोनों का सम का distance कितना है 10 है, तो मतलब जो शेप बन रही है पाथ की वो इलिप्स है, तो इलिप्स की इक्वेशन निकालनी है, दो फिक्स पॉइंट्स जो डिस्टेंस होता है वो फोकस का डिस्टेंस होता है 2c होता है, वी नो इट, तो c और a पता चल गया, b निकाल ले वाले फॉर्मूले से इलिप्स के। इन क्वेश्चन नंबर 8, एन इक्विलेटरल ट्राइंगल, एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है,
इंस्क्राइब्ड इन ए पैराबोला, कौन से पैराबोला में, वाई स्क्वायर इज इक्वल टू फोर एक्स, मतलब ये है, इस पे इंस्क्राइब्ड है इक्विलेटरल ट्रायंगल विद वन वर्टेक्स इज एट द वर्टेक्स, एक वर्टेक्स तो वर्टेक्स पर ही है, ये हमें दे रखा है, तो इस तरह से एक ट्राइंगल बन रहा है हमारा ओ ए बी, तो फोकस क्या होता है इसका, फोर ए तो कितने के इक्वल दे रखा है, इट इज इक्वल टू फोर ए के बराबर, देखा वाई स्क्वायर इज इक्वल टू फोर एक्स एंड इक्विलेटरल ट्राइंगल है, लेट द लेंथ ऑफ द इक्विलेटरल ट्राइंगल बी एल, एल तो सी से बात, ये एल बाय टू और ये एल बाय टू होगा, ए ओ बी ये डी मान लिया, तो हमें पैराबोला की इक्वेशन क्या दे रखी है, वाई स्क्वायर इज इक्वल टू फोर ए एक्स दे रखी है, तो ये डिस्टेंस हमें पता नहीं, ये डिस्टेंस हमें पता है कितना है, तो y के कोऑर्डिनेट कितने हैं, एल बाई टू, अब इसमें पाथागोरस लगा लो, ओ ए स्क्वायर इज इक्वल टू ओ ये डी स्क्वायर प्लस ओ डी स्क्वायर प्लस ए डी स्क्वायर, तो हमें इससे ओ ए पता चल जाएगा, कितना हो गया ओ डी, ओ डी पता चल जाएगा, ओ ए एल है, ओ डी हमें पता नहीं, और ए डी एल बाई टू का है, क्योंकि अगर ये इक्विलेटरल ट्राइंगल लेंथ है, इक्विलेटरल ट्राइंगल में जो ऑल्टीट्यूड होता है बेस को बाइसेक्ट करता है, इसलिए एल बाई टू, एल बाई टू है, तो ओ डी स्क्वायर कितना हो जाएगा, एल स्क्वायर माइनस एल स्क्वायर अपॉन फोर, इधर आके माइनस हो गया, थ्री एल स्क्वायर अपॉन फोर का अंडर रूट ओ डी, एंड इट विल बी रूट थ्री एल अपॉन टू, इट इज इक्वल टू ओ डी, तो हमें डी की वैल्यू पता चल गई ओ डी, सो देयरफॉर द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पॉइंट ए विल बी, ये कितना हो जाएगा, थ्री रूट थ्री एल बाई टू, रूट थ्री एल बाय टू एंड एल बाय टू, किसको सेटिस्फाई करेगा, इट विल सेटिस्फाई द इक्वेजन ऑफ दिस पैराबोला, तो जो y है l बाय टू का स्क्वायर है, a हमें पता नहीं, l कितना है, रूट थ्री एल बाय टू, तो l स्क्वायर अपॉन फोर, फोर ए, थ्री रूट थ्री अपॉन टू एल, तो हमें लेंथ निकालनी है, ये कैंसिल हो गया, तो l हो गया हमारे पास एट ए रूट टू, एट ए रूट टू इज द लेंथ ऑफ द इक्विलेटरल ट्राइंगल, एट रूट थ्री ए बोल दो, ये हमारा कितना आ रहा है, रूट थ्री, यहां पर ये एट रूट थ्री ए इज द लेंथ ऑफ एन इक्विलेटरल ट्राइंगल, क्या करा है मैंने यहां पर, इक्विलेटरल ट्राइंगल की साइड मैंने एल मान ली थी, एल हो गया, ये एल हो गया, ये एल बाय टू हो गया, ये एल बाय टू हो गया, ओ ए स्क्वायर इज इक्वल टू ओ डी स्क्वायर प्लस ए बी स्क्वायर ए डी स्क्वायर, ये तो हमें ओ ए की वैल्यू पता नहीं, ए डी की वैल्यू एल बाय टू है, ओ डी पता लगाना है, ओ ए हमें एल है, पाथागोरस थ्योरम लगा के ओ डी आ गया, मतलब यहाँ डिस्टेंस आ गया, डिस्टेंस कौन सा, वाई एक्सिस से, तो y एक्सिस से डिस्टेंस क्या होता है, x कोऑर्डिनेट होता है, और जो x एक्सिस से डिस्टेंस होता है y कोऑर्डिनेट होता है, तो हमें पॉइंट a के कोऑर्डिनेट्स पता चल गए, रूट थ्री एल बाय टू, एल बाय टू ये जो पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट रूट थ्री एल बाय टू और एल बाय टू है, किसको सेटिस्फाई करेंगे, इक्वेशन ऑफ द पैराबोला को सेटिस्फाई करेंगे, क्योंकि तीनों पॉइंट्स ये वाले जो पॉइंट a है या याला मान लो पॉइंट a, ये किसको सेटिस्फाई कर रहा है, इक्वेशन ऑफ द पैराबोला को सेटिस्फाई करेगा, तो x और y की वैल्यू ये रख दो, x और y, ये y की वैल्यू रख दी, ये x की वैल्यू रख दी, इसे सॉल्व करने पर l की वैल्यू आ गई, नेचुरल सी बात है a के टर्म्स में ही आएगी, तो लेंथ ऑफ एन इक्विलेटरल ट्राइंगल a रूट थ्री एट रूट थ्री ए इफ द पैराबोला इज y स्क्वायर इज इक्वल टू फोर ए एक्स, सो दीज आर सम वर्ड प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स इन द मिसलिनियस एक्सरसाइज बेस्ड ऑन द कॉनिक सेक्शन, so this is the completion of your chapter conic section, you revise it again, somewhat easy chapter hai related to the previous chapter we have done, that is the straight line, okay, thank you and the best of luck.